ऐसा क्या होता है उल्लू में जो हर पंछी से डरता है? यहाँ तक कि चीर फाड़ करने वाले ईगल की भी इनसे फटती है, लेकिन क्यों? दरअसल उल्लू वो शिकारी है जो अंधेरे में उस वक्त हमला करता है जब बाकी पक्षी सो रहे होते हैं, क्योंकि एक तो उल्लू के पास नाइट विजन है, ऊपर से उसके उड़ने की आवाज भी नहीं होती, इसीलिए वो चुपके से हमला करके दूसरे पक्षियों के अंडों को खा जाता है और अंधेरा होने के कारण कोई भी इसका कुछ नहीं उखाड़ पाता। बोले तो उल्लू रात का वो राजा है जो अंधेरे में बजाता सबका